हेलो गाइस, मैं शौविक और सिलिगुरी टॉयज में आप सबको स्वागत है। तो गाइस, आज मैं आप लोग एक टोटली अनकॉमन चीज़ दिखाने वाला हूँ, जिसके लिए आप लोग बेसब्र इंतज़ार में था। तो आज वो दिन आ गया और आज हम आपको एक ऐसा चीज़ दिखाने वाला हूँ। तो चलिए मैं सबसे पहले लेके आता हूँ एक एक करके। तो गाइस, ये देखो बास्केटबॉल प्लेयर जो कि ना काफ़ी फेमस है। इस टाइप से होता है इसका। इसका नाम है बोस्टन और इसका काम कुछ अलग होता है। इसको सेट ऐसा किया जाता है, ऐसा आता है कुछ। तो इसको ऐसे खोलते हैं, इसके नीचे आप लोग कुछ भी रख भी सकते हैं। इसके नीचे एक अच्छा चीज़ है, इसका नाम है बोस्टन। देखो गाइस, कितना मस्त है। इसका पीछे देखो कितना अच्छे से हिल रहा है। ये 11 नंबर का जर्सी यूज़ करते हैं, एकदम मस्त चीज़ है। इसको साइड और एक प्लेयर से बास्केटबॉल वाली, इसको भी आपका सामने सारा दिखाने वाला हूँ मैं आज कुछ धमाल करने वाला हूँ गाइस। जो धमाल आप लोग देखोगे ना, ये देखो इसका पैकेट्स दिख रहा है, इसका कुछ सीन ऐसा है। इसको आप ऐसे सेट भी कर सकते हो गाइस। इसका आप गाड़ी में भी सेट कर सकते हो, वो चीज़ भी इधर दिया हुआ है। देखो कितना मस्त चीज़ है गाइस। तो ये सब चीज़ मेरे पास आज आया, तो मैं आपके लिए इसको अनबॉक्सिंग करने के लिए लेके आया। अभी सबसे प्यारा जो है ये है डोरेमोन। ये भी मेरे पास अवेलेबल है और इसको भी मैं आपके लिए लेके आया। देखो कितना मस्त चीज़ है। इसका जीप देखो कितना खूबसूरत लग रहा है, कुछ इस टाइप से। ये है डोरेमोन। पीछे में देखो क्या मस्त है, कितना खूबसूरत लग रहा है गाइस। इसको ऐसे ही खड़ा रहेगा। अभी दिखाऊंगा गाइस, ये है आपका सबसे प्यारा दुश्मन हेलो। देखो गाइस कितना मस्त लग रहा है इस थैनोस को। देखो कितना क्यूट लग रहा है, एकदम विलेन जैसा। इसका पीछे में भी ऐसा ही है और इसका भी तो गाइस डोर वोर ओपन होता है। इसको भी लगा देता हूँ लाइन पर। दिखाने वाला हूँ इसका नाम, मेरे को गाइस पता नहीं है। आप लोग अगर पता है तो कमेंट करके इसको जरूर बताना इसका नाम क्या है। इसका नाम निकपैग हो सकता है, निकपैग, लेकिन आप लोग कमेंट्स करके मेरे को असली बताना इसका नाम क्या रहा। देखो गाइस, इसका क्वालिटी दांत देखो। इसका पीछे का हिस्सा देखो, ये हार ऐसा घूमते रहेगा आपको। ये आप घर में भी रख सकते हो और गाड़ी में भी सेट हो सकता है।
गाइस अभी चिंगचैंग ड्रैगन बॉल जी मेरे पास अवेलेबल है। इसको खोल देता हूँ। ड्रैगन बॉल जी देखो कितना मस्त लग रहा है इसका फिगर को। देखो कितना मस्त क्वालिटी का है ड्रैगन बॉल जी, एकदम मस्त है गाइस। देखो इसका पीछे में भी इसका सब हथियार सब रखा है और इसका देखो कितना अच्छा से हिल रहा है और इसको आप लोग यूज़ भी कर सकते हैं। देखो अभी गाइस जो दिखाने वाला वो है फुटबॉल का, जो फुटबॉल का बताइए फुटबॉल का बारे में। नाम है चाह, सब कुछ कर सकते हैं गाइस। ये कौन है? मोहम्मद साले ना नेमार है। तो गाइस इसका नाम है नेमार। देखो कितना मस्त लग रहा है। नेमार JR 10 नंबर का जर्सी पहनता है। सब कुछ एकदम खचा खचे गाइस। सेट हो गया, कितना अच्छा लग दिख रहा है इसको नेमार को। इसको इधर रहने दो। अभी एवेंजर्स का सबसे खतरनाक कैरेक्टर आने वाला है गाइस। ये देखो कौन आ रहा है, तो देख के पता चल गया होगा ये कौन है। ये है गाइस एवेंजर्स, और एवेंजर्स का ये हल्क कैरेक्टर सबसे खतरनाक कैरेक्टर है गाइस। ऐसा आएगा, देखो हालत को कितना मस्त लग रहा है गाइस। एकदम बाल देखो इसका, काफ़ी पीछे बॉडी वॉडी भी ठीक जैसा रहता है हमेशा, कुछ ऐसा ही है। मैं इधर रख देता हूँ। मैं सब कुछ दिखाऊंगा गाइस आज इसी ब्लॉग में, तो वीडियो में आप लोग लास्ट तक रहिएगा ताकि आपको सारा कैरेक्टर एक साथ दिखने मिले। ये गाइस ये आपको पता ही है, ये है आयरन मैन। क्वालिटी एकदम मस्त दिखने रहा है। देखो कितना मस्त है क्वालिटी इसका, काफ़ी अच्छा दिख रहा है। हेड वेड देखो एकदम क्वालिटी मस्त है आयरन मैन को। इसके साथ रखते हैं। अभी जो दिखाना वाला वो गाइस ये है, और भी अच्छा आइटम है। ये है, आप लोग पता चल गया होगा, ये है गाइस बैटमैन। और एक खूबसूरत सा है कैरेक्टर में, देखो बैटमैन भी दिखाई दे रहा है गाइस। कितना मस्त लग रहा है इसका फेस को, कितना क्यूट लग रहा है गाइस। सबसे बात क्या है ना, इसको क्यूट देखना, कितना क्यूट दिख रहा है ना। देखो कितना क्यूट है गाइस, ये एकदम मस्त दिख रहा है। साइड अभी दिखाऊंगा सबसे खतरनाक और एक कैरेक्टर है जिसका नाम है नेपोक, और एक न्यू डिज़ाइन में है। तो देखो गाइस कितना अच्छा लग रहा है इसको कैरेक्टर। क्वालिटी देखो कितना मस्त है। इसको मैं लगा देता हूँ। अभी जो सबसे फेवरेट है आपको क्रिस्टियानो रोनाल्डो देखने मिलेगा गाइस, जो सबके लिए देर से हमारे इंतजार था आप लोग। ये है रोनाल्डो, देखो गाइस कितना अच्छा लग रहा है। नंबर 7 का जर्सी ये पहनता है हमेशा। ये देखो गाइस कितना फेस क्यूट है गाइस, देखो एकदम हमेशा सेम टू सेम बना है। इसको जोर से प्रेस करोगे तो इधर घुस जाएगा। तो अब मैं इसको इधर शिफ्ट कर देता हूँ ताकि आपको अच्छा दिखे। और गाइस अभी जिसको दिखाने वाला हूँ ये नितेश का कैरेक्टर, देखो ये वाला, देखो कितना मस्त डेंजरस लग रहा है। इसको देख के लग रहा है कितना डेंजरस है। देखो सारा कैरेक्टर मेरे पास अवेलेबल है और मैं आपके लिए इसको
लेके आया। देखो गाइस कितना मस्त लग रहा है। इसको मैं इधर लगा देता हूँ। और मैं अभी जिसको खोलने वाला हूँ ये है एक कैरेक्टर, इसका नाम है डिटीजर। इसका नाम देखो गाइस कितना खतरनाक नाम है। इसका कैरेक्टर भी देख लो साथ साथ आप लोग। देखो कितना मस्त कैरेक्टर है गाइस। देखो इसका क्या नाम है, आप लोग कमेंट्स करके ज़रूर बताना मेरे को जिसका नाम क्या है। कितना मस्त लग रहा है इसको। इसको सामने रख देता हूँ, इसको पीछे रख देता हूँ। सब कुछ आपको क्लियर जो है ये है पोगबा। देखो फुटबॉल का सबसे अच्छा मोटा भाई अच्छा प्लेयर, सब इसको जानते होंगे आप लोग। ये देखो क्वालिटी इसका बहुत मस्त क्वालिटी है इसका, मस्त लग रहा है गाइस। देखो नीचे साइड कर लेता हूँ अभी नया डिज़ाइन में, न्यू आया है गाइस। वाह कितना मस्त लग रहा है। देखा इसका फेस वेस बॉडी काफ़ी अच्छा है गाइस, आप लोगों का भी अच्छा लगेगा इसको। देखो तन इसको भी मैं साइड में रख दिया। गाइस अभी जो दिखाने वाला हूँ आपको सबसे खतरनाक बेस्ट, आप लोग सब इसको जानते होंगे। ये है एवेंजर्स का कैप्टन अमेरिका। देखिए कितना मस्त दिख रहा है इसको, कैप्टन अमेरिका फिगर को। कितना मस्त एक कैरेक्टर है गाइस। देखो इसका बाल देखो काफ़ी अच्छा लग रहा है। अभी मैं सुनने वाला हूँ जो फुटबॉल का बादशाह, आप लोग जानते हो ये फुटबॉल का बादशाह है मेसी, जिसके लिए आप लोगों को बेशुमार इंतज़ार था। ये है लियोनेल मेसी। और अब इसको अनबॉक्सिंग देखने मिल जाएगा। देखो कितना अच्छा फेस है और इसको जो दाढ़ी है कुछ कितना मस्त दिख रहा है गाइस इसको, मेसी को। देखो एकदम मस्त है। इसको भी सामने लगा देते हैं। अभी जो सबसे अच्छा कैरेक्टर है वो है स्पाइडरमैन, और ये भी मेरे पास अवेलेबल है, तो ये भी मैंने आपके लिए लेके आया स्पाइडरमैन को। देखो कितना मस्त दिख रहा है स्पाइडरमैन, एवरीथिंग स्पाइडरमैन गाइस। देखो इसका पीछे इसका बॉडी देखो कितना मस्त है। देखो कितना मस्त लग रहा है गाइस। इसको भी मैं साइड में रख देता हूँ, काफ़ी अच्छा दिख रहा है इसको। अभी सबसे लास्ट में आपको दिखा रहा हूँ गाइस, ये है बास्केटबॉल प्लेयर जो जिसका बहुत बड़ा फैन है। ये इसका मेरे पास सारा सब कुछ अवेलेबल था, इसलिए मैं आपको सारा मॉडल दिखा दिया ताकि आप लोगों को अच्छा लगे। ये देखो भाई ये NBA का प्लेयर है, क्वालिटी में है। देखो भाई इसका क्वालिटी एकदम मस्त है। देखा क्वालिटी काफ़ी मस्त क्वालिटी है। तो गाइस इसको मैं साइड में लगा देता हूँ। अभी जो दिखने वाला वो सबसे डेंजरस है मैं गाइस, ये है जिसको इसका डिज़ाइन को देखो गाइस। कितना मस्त लग रहा है गाइस इसको देखो, एकदम विलेन जैसा है। देखा गाइस कितना मस्त लग रहा है, नहीं पे किया। इसका क्वालिटी भी अच्छा लगा मेरे को। इसको मैं साइड में लाया था। देखो कितना सारा कलेक्शन मेरे पास था, मैं सब आपको दिखा दिया। तो दोस्तों अगर इसको आप लोग परचेस करना चाहते हो तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उधर जाकर आप लोग आसानी से इसको परचेस कर सकते हो। साथ ही में आप लोग मेरे को भी इंस्टाग्राम या फेसबुक में फॉलो कर सकते हो, उसका भी लिंक मैं नीचे दे दूंगा। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर देना ताकि मेरा मोटिवेशन बढ़ जाता है और ऐसे ही मज़ेदार वीडियो आप लोगों के लिए लेते आता हूँ गाइस। तो
मेरा जो पिछले वाला पॉपिस का वीडियो था वो आप लोग ने ही देखा, तो उसका लिंक मैं आई बटन में दे दूँगा, उधर जाके आप लोग आसानी से उसको चेकआउट कर सकते हैं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।